हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जी गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं। गर्मियों में इस्तेमाल होने वाला सबसे ज़्यादा फैब्रिक लॉन की हम कैसे केयर कर सकते हैं। तो गर्मियाँ जो है वो लॉन्ग टाइम चलती हैं और जो हमारा लॉन का फैब्रिक होता है वो बहुत ही सेंसिटिव होता है। उसको हमें बड़ा एहतियात से वॉश करना पड़ता है, बड़ा एहतियात से प्रेस करना पड़ता है ताकि वो लॉन्ग टाइम चले। लॉन का फैब्रिक कोई भी हो, लोकल मार्केट से आप ले लें चाहे ब्रांड से ले लें, उसकी केयर जो है हमें बहुत करनी पड़ती है। तो आज मैं आपके साथ कुछ टिप शेयर करूंगी वॉशिंग की भी और कुछ प्रेस करने की भी, कुछ ड्राई करने की भी, जिससे हमारे कपड़े लॉन्ग टाइम चलेंगे। तो लॉन फैब्रिक बहुत ही सेंसिटिव होने की वजह से जो हमने डिटर्जेंट इस्तेमाल करना है इसको वॉश करने के लिए, वो भी हमने बहुत ही कम केमिकल्स वाला इस्तेमाल करना है। सर्फ एक्सेल, एरियल और बहुत ही अच्छे अच्छे ब्रांड्स के जो सर्फ़ होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा केमिकल्स होते हैं जो कि हमारे फ़ौरन से दाग वगैरह जो है वो ख़त्म कर देते हैं। लेकिन लॉन के कपड़े वॉश करने के लिए हमें ऐसे डिटर्जेंट का इस्तेमाल करना है जिसमें बहुत ही कम केमिकल्स हों। उसके बाद हमने इस्तेमाल करना है सिरका। तो आप भी सोच रहे होंगे कि वॉशिंग में सिरके का क्या काम? तो आपको पूरी डिटेल में बताऊंगी कि सिरके का वॉशिंग में क्या काम है। हम अपने कपड़ों को कंडीशनर करने के लिए और सॉफ्ट करने के लिए बहुत सारे सॉफ्टनर यूज़ करते हैं और कंडीशनर यूज़ करते हैं। देखा जाए तो कंडीशनर और जो सॉफ्टनर हम बाज़ार से लाके यूज़ करते हैं उसमें भी केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं जो कि हमारे कपड़ों को डैमेज कर देते हैं। तो सिरका जो है वो बहुत ही बेस्ट चीज़ है कपड़ों को सॉफ्ट करने के लिए, कंडीशनर करने के लिए, कपड़ों को निखारने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। सिरका हमने कौन सा वाला इस्तेमाल करना है? एप्पल साइडर विनेगर जो होता है वो बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। हमने दूसरा वाला सिरका इस्तेमाल करना है। बहुत ही रीज़नेबल आपको मिल जाता है। 100 रुपीज़ में बहुत बड़ी सी बॉटल मिल जाती है और 60 रुपीज़ में छोटी वाली मिल जाती है। तो इसको हम 2-3 ड्रॉप जो है हमने वॉशिंग के दौरान डालना है। और कपड़े कोशिश करनी चाहिए कि लॉन के कपड़े जो है वो हाथ से धोएं। हाथ से धोने से जो है कपड़ों की ज़िंदगी जो है वो ज़्यादा हो जाती है। और कपड़ों को स्पिन बिल्कुल ना करें। अगर लॉन के कपड़े हम स्पिन करके और मशीन में डाल के वॉश करेंगे तो वो बेरंग और बेजान से हो जाएंगे। ना पता चलेगा आपने नए कपड़े पहने हैं और ना ही पता चलेगा पुराने पहने हैं। तो कपड़ों को केयर करने से ही जो है, पुराने से पुराना कपड़ा की अगर हम केयर करेंगे तो वो ऐसे लगेगा जैसे हमने नए कपड़े पहने हुए हैं। तो कपड़े कोशिश किया करें जो लॉन के स्पेशली कपड़े हैं वो हाथ से वॉश किया करें। गर्मियों का सीज़न जो है वो काफ़ी लंबा होता है और गर्मियों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला फैब्रिक लॉन ही होती है। अगर हम थोड़ी सी एफ़र्ट और थोड़ी सी मेहनत करके अपने कपड़ों को खूबसूरत बना सकते हैं तो ये लाज़मी काम करना चाहिए ताकि कपड़ों का कलर भी ख़राब ना हो और कपड़ा भी ख़राब ना हो। अच्छा, कपड़े जो है हमने वॉश कर लेने हैं। मैंने आपको बताया कि हमने बहुत ही कम केमिकल्स वाला डिटर्जेंट इस्तेमाल करना है और कंडीशनर के लिए जो है हमने विनेगर का इस्तेमाल करना है। ठीक है जी। और अब मैं आपको बताती हूँ कि कपड़ों को हमने ड्राई कैसे करना है। कपड़ों को स्पिन बिल्कुल नहीं करना। स्पेशली जो लॉन के कपड़े हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ आपके साथ। जब हम कपड़ों को स्पिन करते हैं तो कपड़े बहुत जल्दी जो है वो ख़राब हो जाते हैं। बस लॉन के कपड़े वॉश करके जो है वो धूप में भी नहीं ड्राई करने चाहिए बल्कि छाँव में ड्राई करने चाहिए। धूप में ड्राई करने से कपड़ों का कलर जो है वो फेड हो जाता है। आप जितने मर्ज़ी अच्छे से अच्छी ब्रांड का कपड़ा ले लें, अगर आप धूप में डाल देंगे वॉश करके तो आपके फैब्रिक का कलर जो है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। और जब हमारे कपड़ों का कलर ही ख़राब हो जाएगा तो ना पता चलेगा हमने नया कपड़ा पहना है, ना पता चलेगा हमने पुराना कपड़ा पहना है। तो ये गर्मियों में बहुत जल्दी कपड़े ड्राई हो जाते हैं। कोशिश किया करें लॉन के कपड़े जो हैं वो छाँव में डाला करें। और हाँ, एक और बहुत ही ज़रूरी बात कि कपड़े जब हमने वॉश करने हैं, हमने कपड़ों को बिल्कुल भी रगड़ना नहीं, ब्रश नहीं मारना। हमने बहुत ही नरम हाथों से हमने उनको वॉश करना है, डिप करके थोड़ी देर के लिए रख देना है और उसके बाद जो है इसको वॉश करके जो है वो डाल देना है। अच्छा, कपड़े मैंने इधर डाल दिए हुए थे, कपड़े मेरे ड्राई हो गए हुए हैं, हल्के-हल्के गीले हैं। अब मैं इनको प्रेस करके हैंग करूँगी। तो प्रेस कैसे करने हैं वो भी मैं आपको तरीका बताती हूँ। अच्छा, हमने ले लेना है पानी। पानी जो नॉर्मल हम यूज़ करते हैं उसमें हमने विनेगर जो है वो 3 से 4 ड्रॉप हमने डाल देना है। अच्छा, विनेगर जब वॉश के बाद हम डालेंगे इसको तो हमारे कपड़े बहुत ही प्यारे प्रेस होंगे। जैसे हमने हल्की-हल्की कलफ लगाई हुई है कपड़ों पे, बड़ी ही नफ़ासत आएगी कपड़ों में जब हम कपड़े प्रेस करेंगे। एक तो इससे सिलवट बहुत अच्छे से निकलेंगे और दूसरा इससे जो है कपड़े में निखार बहुत ज़्यादा आएगा। आपको सुनने से बिल्कुल भी यकीन नहीं आएगा कि विनेगर के इस इस्तेमाल से और वॉशिंग के इस इस्तेमाल से जो है हमारे कपड़े इतने खूबसूरत
खूबसूरत हो सकते हैं। तो आप एक दफ़ा ये ट्राई करके लाज़मी देखिएगा, आप लोग खुद कहेंगे कि विनेगर के इस इस्तेमाल से जो है हमारे कपड़ों में वाक़ई में बहुत निखार, नफ़ासत और बड़े अच्छे तरीके से जो है वो प्रेस होंगे। तो जी उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी इन टिप्स को फॉलो करके आप लाज़मी एक दफ़ा अपने लॉन के फैब्रिक की केयर कीजिएगा।